आज हम रिपेयर करेंगे एक शक्ति चार्ज इन्वर्टर जो कि 1100 वी का है। तो इसमें समस्या ये आ रही है, हमारा मेंस ऑन हो जा रहा है, चार्जिंग भी आ जा रही है और इसमें समस्या ये है कि ये आवाज़ करता है। जब यानी हमारा जब ये एम्पियर स्टार्ट होता है तब ये आवाज़ करने लगता है, काफ़ी आवाज़ करता है। तो चलिए पहले इसको बैटरी से कनेक्ट करके देखते हैं, उसके बाद रिपेयर करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी एक पॉइंट पहले से कनेक्ट कर ली थी और यहाँ पे मैं दूसरी पॉइंट कनेक्ट करूँगा। तो आप देख पा रहे हैं हमारा इन्वर्टर ऑन हो गया है। उसके बाद हम लगाएंगे अब चार्जिंग। तो ये रहा चार्जिंग वाला वायर, तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं मेंस ऑन हो गया। उसके बाद अभी चार्जिंग आएगा तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगा। आवाज़ आप देख लिए, सुन लिए होंगे। फिर से एक बार आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। इसको तुरंत निकाल लिए, नहीं तो फिर आपका मॉसफेट भी उड़ सकता है, तो भी आवाज़ आएगा। मैं इसको बार बार निकाल रहा हूँ ताकि हमारा किट सेफ रहे। तो एक बार फिर से इतना तेज ये आवाज़ करता है, तो यानी इसको जो कंटिन्यू लगा रहने दे तो हमारा ये मॉसफेट इस साइड के दोनों उड़ जाएंगे, क्योंकि एम्पियर में आवाज़ हो रही है। तो हमारा ये चार्जिंग के लिए यहाँ तक सेक्शन रेडी है, यहाँ तक आ रहा है सप्लाई, मेंस भी ऑन हो रहा है, यानी हमारे चार्जिंग सेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। अगर जो चार्जिंग सेक्शन में तब दिक्कत होती जब हमारा मेंस ना आता, और तब हमको पता लगता कि और कुछ चेक करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले आपका एक ही चीज़ पे चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे आप पीसीबी को पलट लीजिए, यहाँ से एसटीआर वगैरह, तो चार्जिंग आने का मतलब ये हो जाता है कि एसटीआर वगैरह हमारा सही है। अगर जो चार्जिंग नहीं आती या फिर डायरेक्ट आ जाती है तो एसटीआर को हम चेंज करेंगे। लेकिन हमारा चार्जिंग आ रहा है, एम्पियर में दिक्कत है, तो सबसे पहले एक आईसी यहाँ पे लगी होती है। तो मैं नंबर आपको दिखाना चाहूँगा। तो नंबर इसका है 3052। नंबर दिख नहीं रहा है, ये चार्जिंग की आईसी होती है। तो मैं आपको नंबर कंफर्म करके पहले बता रहा हूँ क्या नंबर है। इसका नंबर होता है 3021। यहाँ पे आप देख सकते हैं 3021 आपको दिखाई देगा, 3021। तो अगर ये आईसी हमारी जो ख़राब हो जाती है तो हमारे चार्जिंग सेक्शन में दिक्कत आ जाती है। तो जैसे कि इसके कई कारण ख़राब होने के हो सकते हैं। आपका वोल्टेज अगर जो लगभग में 300 आ जाता है तो हमारा ये सेक्शन गड़बड़ हो जाता है। और इसके ख़राब होने से दिक्कत क्या आती है, कभी कभी हमारा यहाँ पे लाइट शो करेगा। 2-3 प्रकार की समस्या आ जाते हैं इसके ख़राब होने से। यहाँ पे हमारा लाइट चार्जिंग शो करेगा लेकिन चार्जिंग आएगी नहीं, यानी हमारा चार्जिंग यहाँ पे दिखा रहा होगा और यहाँ पे आपका एम्पियर नहीं आएगा। तो ये जब ख़राब हो जाता है तो इसी कंडीशन में रहता है। तो इसको हम आप बदल के देखते हैं, अगर जो सही हो गया तो अच्छी बात है, नहीं तो हम माइक्रो पे इसको भी बदल के देखेंगे। तो चलिए पहले इसको बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ से मैंने अपनी आईसी निकाल ली है, यहाँ से आईसी निकाल ली है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें न्यू आईसी। तो हम इसमें से नई आईसी निकालेंगे। यहाँ पे मैं बॉक्स बनाया हूँ इस तरीके का कुछ, तो इसी में हम रखते हैं अपना आइटम, आईसी वाईसी वगैरह। तो इसमें से एक आईसी निकालेंगे। तो ये आईसी निकाल के उसमें लगाएंगे। इस आईसी का मैं आपको डायग्राम दे दूंगा, तो उसमें आप देख लीजिएगा कि किस पिन से कौन सी पिन कौन से तरफ निकलती है। तो आप फिर इसको लगा के इसके बाद चेक करते हैं। तो हमने आईसी अपनी वापस लगा दी है, नई आईसी। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक छोटा सा
मार्क होता है और किट में आपका मार्क होता है उसको सेम वैसे ही लगाइए। अगर जो उल्टा लगाएंगे तो आपकी आईसी ख़राब हो जाएगी। तो उसके बाद चलिए चेक करते हैं कि हमारा इन्वर्टर सही हुआ या नहीं। तो हमने अपना बैटरी वाला वायर निकाल दिया था, तो इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये कनेक्ट कर दिए। उसके बाद अब हम चार्जिंग लगाएंगे। तो ये चार्जिंग भी लगा दिए। तो हमारा मेन्स ऑन हो गया है यहाँ पे। इसके बाद अभी चार्जिंग, तो ये एम्पियर मीटर, ये हमारा चार्जिंग सही हो गया। देख सकते हैं बहुत छोटा सा फॉल्ट है, आप देख लीजिए। हमारा चार्जिंग ऑन हो गया, यहाँ पे भी चार्ज करने लगा, चार्जिंग लाइट जली हुई, कोई आवाज़ नहीं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लाइक भी। छोटी सी आईसी लगी हुई थी, इसी के कारण हमारे चार्जिंग में समस्या हो रही थी। तो मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।